यहाँ पे मैम यहाँ पे इकडे बघा ना मॅम, इकडे क्या la
आवाज आ रहा है लेफ्ट में यहाँ पे लेफ्ट में और आदित्य सर राइट में अरे बात तो कर लो राइट में हम राइट में राइट सर राइट सर स्टार्ट फ्रॉम हियर अनुष्का मैम यहाँ पे अनुष्का मैम सर यहाँ पे
मैम यहाँ पे ये मेरा तो सही कर दो श्वेता यहाँ पे मैम बात करें बेटी की तो एक बहुत बड़ा विषय और बहुत गंभीर विषय हमारे देश में आपसे ज्यादा एज एन आर्टिस्ट एज एन एक्टर हमारे देश में से क्या इनिशिएटिव लिए थे जहाँ से और अवेयरनेस हमारे देश में फैल सकती है और पहुँच सकती है उन जगहों पर जहाँ पे सच में एक अच्छे इनिशिएटिव की जरूरत है बेटी के लिए। आपसे सवाल मैम ये बाकी कहने की अगर बात करें अवेयरनेस को लेकर तो ऐसे क्या अवेयरनेस है हमारे छोटे गाँव छोटे तबके तक पहुँचे जहाँ पर एक अवेयरनेस बढ़ जाए जहाँ प्रॉपर एजुकेशन नहीं पहुँच पा रहे बेटी से। सबसे पहले अगर हमारे गांव तक ये बात जानी है तो आज डिजिटल मीडिया की कृपा से बहुत कुछ हो सकता है। आप लोग जो यहाँ बैठे हैं सबसे पहले कितने बोला था मैम यहाँ पे मैम यहाँ पे मैम यहाँ पे इकड़े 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 बघा ना मैम इकड़े क्या मैं आपसे हिंदी सिनेमा ने हमेशा आपके जो किरदार दिया और हमें आपके किरदार लेके आपकी फिल्म में देखे हमेशा बहुत पसंद आई मैं आपने क्या लगता अभी हिंदी सिनेमा ने बेटियाँ इस विषय पर एक अवेयरनेस को लेकर फिल्म निकाली थी जिससे शायद एक फिल्म निकाली थी जिससे शायद वो हर जगह हर तबके तक वो फिल्म पहुँचे जहाँ से शायद अवेयरनेस आ पाए जहाँ हम तक नहीं पहुँच पा रही थी कैंप इनिशिएटिव टॉपिक में लेकर
heart, you know, it's for the good purpose and really nice people, so I'm very happy to be here. All her and for you all. सर यहाँ पे सर यहाँ पे सर इकड़े अरे नको नको हैंडी हैंडी सर यहाँ पे सर यहाँ पे देखिए ना यहाँ पे सर इधर सर यहाँ पे राजू भाई इधर राजू भाई
यहाँ पे जी सर यहाँ पे जी सर यहाँ पे मैम यहाँ पे मैम इकडे बघा इकडे बघा इकडे इकडेच बघा इकडे बघा
इकडे बघा इकडे देखो सर यहाँ पे सर यहाँ पे सर यहाँ पे रोनी सर यहाँ पे लेफ्ट में रोनी सर लेफ्ट में बोथ ऑफ लेफ्ट यहाँ पे सोलो सर रोनी सर रोनी सर सर लेफ्ट में
आपका ब्रो तेरा हाथ आ रहा है, खपा रहा है। जयपुर के लाए इतना वजन लेफ्ट लेफ्ट सर लेफ्ट
बेटियों के लिए क्या मैसेज है? Jobs, settled them in society, got a lot of them married, and so fantastic job done. And also the new feather in the cap. Past couple of years, BETI has been actively involved in educating the girl child. For pichle ek saal mein, almost about 1,000 girl childs in Mumbai, they have educated. So round of applause. I think that was fantastic. Cornerstone of every solid society. But I still feel personally that all this, whatever we're doing here, is still secondary. Primarily, we need to change the mindset of the Indian society. It's amazing how we live in a country with cows as head goddesses. Hamara ustak maa ke saamne jhukta hai, lekin usi country mein har kone se you hear about atrocities from various corners. And unless we teach our sons to grow up to be real men and treat women correctly, you know, there's still a long way to do that, but I think that will be a definite change, and I think that's what we should do instead of teaching only our girl child to be safe or to be growing up in a society which is scary. So I think we need to educate our betas also. Betas also, yes. Also, I don't know, but if something comes to mind, I'll tell you. Just before we came on stage, Rajiv, his daughter, and the young girls from Daisa, they said the same thing ki beti jo hai wo pankh leke paida hoti hai, hamara kaam hai apni beti ke us pankh ko hawa dena. Anu ji, Shashi ji, aap sirf apni betiyon ko nahi auron ki betiyon ke pankh ko bhi hawa de rahe. So round of applause for you, sir. In the car we were discussing what an amazing job you guys are doing continuously, with no commercial deals in mind, and this kids that you're doing education wala hai, I think it's fantastic. So hum log ab jaye aur kuch bolna hai, wo piche se rehearsal karke ready hai. Anushka, bahut sare aise log hain, lots of people who have been supporting BETI, and lots of people who have done good work who are being awarded tonight, so we will the clapping should continue, the applause should die down. Anushka, come on stage. Aur ha, aap soch rahe ki bhaiya hum gaan kya kar rahe, are hamari beti bhi aayi hai.
आज इस बीटी मूवमेंट पर मेरी भी बेटी आई है, उसका नाम है मनी पवार और आने जा रही है कब आई है मेरी बेटी, जोरदार ताली मेरी बेटी के लिए। स्टेज पे आए, आपने कहा था कि अनुष्का के साथ होस्ट कर दो, मैंने इंसिस्ट किया कि मेरे बड़े भाई साहब हैं मेरे साथ होस्ट करेंगे, सारी लाइनें भूल गए, पहली लाइन याद दिला दो, गुड इवनिंग आई एम रॉनन रॉय, गुड इवनिंग आई एम रॉनन रॉय एंड आई एम रॉनन रॉय, वेलकम टू द 18th एडिशन ऑफ द बीटी अवार्ड्स, एक बार जोरदार तालियां शशि और अनु के लिए,
The unsung heroes, they've been, ये मोहिम उन्होंने 18 साल पहले 2006 में शुरू की थी और मैं इंसिडेंटली उनके साथ उनके कमरे में बैठा था और यहाँ तक पहुँचना, जैसा कि राजीव ने भी कहा, बहुत शिद्दत से काम